तो आज हम मीटियोर है रॉयल एनफील्ड की 350, इसका हम ब्लड टेस्ट करने वाले हैं। ये हमने सीरीज में ली है, तो ब्लड हम इसका कहाँ से निकालेंगे, यहाँ से निकालेंगे। और हम तो देखिए इसका ब्लड निकाल लिया सैंपल। ये सैंपल बिल्कुल ख़राब है, इसका ब्लड ख़राब हो चुका है, तो ब्लड रिप्लेस करेंगे। तो ब्लड रिप्लेस करेंगे हम इसका डॉट 4 ऑयल के साथ। देख सकते हैं हम डॉट 4 ऑयल यूज़ करेंगे नई कंपनी का। नए ब्लड के साथ हम इसका पूरा ब्लड चेंज करेंगे। तो आपको फुल वीडियो मेरे चैनल पर मिल जाएगा, देखना हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और ऐसे मेरे चैनल पर आप देख सकते हैं पूरा वीडियो आपको मिल जाएगा कैसे ब्लडिंग करें और ब्लडिंग का प्रोसेस क्या है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।